टीवी देखला बेले अधिक वॉल्यूम देके टीवी देखिया को पड़ुछि कि या फिर कथाबार्ता समय रे टिके कम सुना जाउछि या फिर कान रे किछि भी प्रकार रे रिंगिंग सेंसेशन होछि कि ए सब होछि हियरिंग लॉस रो लक्षण। साउंड लेट न करी निजर हियरिंग टेस्ट करांतो। हियरिंग टेस्ट एक पेनलेस प्रोसीजर अटे। एही टेस्ट द्वारा आपन को किछि भी पेन होबनी। तो ऑडिकेयर आसे कि आपन माने हियरिंग टेस्ट करांतो और निजे रिक्वायरमेंट अनुसार ढेर सारा मॉडर्न एंड यूनिक हियरिंग इक्विपमेंट नै जा। छोट छुआ हुंतु यंग एज रो पीपल हुंतु या फिर सीनियर सिटीजन हुंतु समस्त हियरिंग प्रोग्राम रो ट्रीटमेंट ऑडिकेयर क्लिनिक रे करा जाउछि।